दोस्तों, एक दफा अल्लाह ने जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लेना चाहा तो आप अलैहिस्सलाम के पास एक चिड़िया को भेजा जो आप अलैहिस्सलाम से अर्ज करने लगी, ए अल्लाह के नबी, मेरे पीछे बाज पड़ा है, मेरी हिफाजत करे। और तभी वहाँ बाज आ गया और उसने आप अलैहिस्सलाम से कहा, ए अल्लाह के नबी, ये मेरा शिकार है और मुझे भूख भी बड़ी जोर से लगी है। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बाज, तुम मेरा गोश्त ले लो। तो बाज ने कहा, मैं तुम्हारी आंखों का गोश्त खाना चाहता हूँ। तो आप अलैहिस्सलाम ने कहा, ठीक है। ये सुनकर बाज ने कहा, ए अल्लाह के नबी, हम अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते हैं, मैं जिब्राइल हूँ और वो मिकाईल। और तभी आप अलैहिस्सलाम सजदे में गिर पड़े।